मेरा नाम डॉक्टर जावेद हयात खान, मैं एक पल्मोनोलॉजिस्ट हूँ। आज मैं आपको वोकल कॉर्ड डिस्फंक्शन के बारे में बताना चाहता हूँ। बहुत सी हमारी ख़वातीन यंग वो क्लिनिक्स में आती हैं, इस शिकायत के सालों सांस नहीं ले सकती, उन्हें यहाँ घुटन महसूस होती है, उनकी वीजिंग होती है और वो पैनिक कर जाती हैं। उसमें ये वोकल कॉर्ड डिस्फंक्शन भी हो सकता है। ये बहुत अनडायग्नोस्ड है। अगर आपको महसूस होता है कि आप सांस अंदर नहीं ले सकते, तो ये वोकल कॉर्ड डिस्फंक्शन है। ये एस्मा नहीं है, ये वोकल कॉर्ड डिस्फंक्शन है। इसमें आपने ब्रीदिंग एक्सरसाइज करना है, डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज है, अपने स्ट्रेस को आपने रिलीज करना है। वोकल कॉर्ड डिस्फंक्शन को आप गूगल कीजिए और उसके बारे में पढ़िए, वोकल कॉर्ड डिस्फंक्शन।